हेलो वेलकम बैक गाइस। आज हम एक और चीज़ का रिव्यू लेके हाज़िर हुए हैं। ये कोर्सेर का गेमिंग कीबोर्ड है, K65 फ्लक्स RGB। तो आज हम इसका रिव्यू करेंगे, डिटेल रिव्यू। तो चलें रिव्यू स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देख सकते हैं ये है गेमिंग कीबोर्ड, एक K65 फ्लक्स RGB। तो ये फुल मैकेनिकल कीबोर्ड है और ये विदाउट नम पैड है। आजकल जैसे कि स्टाइल चला हुआ है विदाउट नम पैड कीबोर्ड्स आते हैं गेमिंग कीबोर्ड्स, तो ये भी उसी तरह का है। बाकी इसमें जो स्विचेस यूज़ हुए हैं वो चेरी मैक्स रेड स्विचेस यूज़ हुए हैं। मैं आपको इस पे से एक ही कैप जो है उतार के दिखा देता हूँ कि इसके स्विचेस कौन से। ये देखें, ये आप देख सकते हैं रेड स्विचेस चेरी मैक्स के यूज़ हुए हैं। ठीक है, तो बाकी काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। इसके साथ जो है कॉर्सेर की अटैचमेंट है। कॉर्सेर का जो सॉफ्टवेयर है इसके साथ वर्क करता है। उससे आप इसके माइक्रोस जो हैं वो मतलब मैनुअली सेट कर सकते हैं कि आप कौन सा फंक्शन परफॉर्म करना चाहते हैं इन शॉर्टकट। ठीक है, और बाकी जो इसकी खासियत है मेन, ये एक प्योर गेमिंग कीबोर्ड है। आप अगर के इसका टॉप एंड मॉडल ले लें K95, ठीक है, तो उसमें भी चेरी मैक्स रेड स्विचेस ही यूज़ हुए हैं और इसमें भी सेम स्विचेस यही वाले यूज़ हुए हैं। ठीक है, तो बाकी रिलायबिलिटी अच्छी है। ये स्टील का मतलब इसकी नीचे जो चेसी है स्टील की है। ठीक है, बाकी जो RGB कलर्स हैं वो बटन्स के अंदर मौजूद हैं। मतलब आप हर किस्म की स्टैटिक लाइट और म्यूज़िकली लाइट, लाइक हर किस्म की लाइट इसमें मतलब आप सेट कर सकते हैं। ठीक है, और इसके ऊपर कुछ एक्स्ट्रा बटन्स दिए हुए हैं, वॉल्यूम अप एंड डाउन के। ठीक है, और म्यूट का बटन दिया हुआ है, और एक ये आपको कीबोर्ड की लाइट ऑफ करने के लिए, ऑन करने के लिए। और इसमें मतलब आप इसकी ब्राइटनेस ज़्यादा कर सकते हैं, ये ज़्यादा होगी, ये फुल टाइम ब्राइटनेस है। ठीक है, और इसके अलावा जो इसके अंदर क्वालिटीज़ हैं, लाइक बहुत सारे गेमर्स ये या लॉजिटेक जी प्रो जो कि वो भी नम पैड के बगैर आता है, तो वो ज़्यादातर यही यूज़ करते हैं कीबोर्ड। और जो मेरा पुराना कीबोर्ड है जो मैं पहले यूज़ कर रहा था इससे पहले, वो ब्लडी का था। ये देख आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें एल के कीज़ हैं, ये और टेक्नोलॉजी है। और इसकी RGB लाइटिंग्स बाहर ही लगी हुई है, और जबकि इसके अंदर एम्बेडेड है। ठीक है, बटनों के अंदर है RGB लाइट्स। ठीक है, तो ये चाइना की कंपनी है और कॉर्सेर आपको पता है ब्रांड है, आई थिंक सो यूके का है या जर्मनी का ब्रांड है। काफ़ी अच्छा ब्रांड है। तो कंपैरेटिवली चाइनीज़ कीबोर्ड के ये कीबोर्ड बहुत प्रोफेशनल है। ठीक है, इसका रिस्पांस टाइम काफ़ी ज़्यादा है इससे, तो काफ़ी अच्छा है इसका रिस्पांस टाइम। बाकी मैं आपको इसके अंदर कुछ और फीचर्स बता सकता हूँ। इसके अंदर मैनुअली आप एक USB लगा सकते हैं और मैनुअली सेट कर सकते हैं आप अपने। अगर मैं करीब करके दिखाऊँ कैमरा के, तो ये एक बटन है जो कि रिस्पांस टाइम आप सेट कर सकते हैं 1 मिली सेकेंड्स का, 2 मिली सेकेंड्स का, 4 और 8 और एक बायोस का है। ठीक है, बायोस के बारे में नहीं पता, बाकी मिली सेकेंड्स का ये बारे में मुझे पता है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ब्लर आ रहा है थोड़ा सा, तो ये ऊपर लिखा हुआ है 1। बाकी कीबोर्ड की बैक साइड कुछ ऐसे नज़र आती है। ठीक है, और अच्छा कीबोर्ड है। अगर मतलब आप इसको टाइपिंग के लिए यूज़ करें या गेमिंग परफॉर्मेंस, तो इसकी बहुत आला है। बाकी इसकी स्पेसिफिकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गैस देख सकते हैं आप इसकी ये इसकी स्पेसिफिकेशन है, जिसमें ये कीबोर्ड का मॉडल बताया गया है और आपको इसके बारे में थोड़ी मोर डिटेल बताई गई है। ठीक है, और इसके अंदर ये देख सकते हैं आप, दो कीज़ में आता है मेरे पास, रेड है और चेरी मैक्स स्पीड भी आता है। मैक्स और स्पीड में ये फ़र्क है कि लाइक आप इसमें मतलब मैक स्पीड का थोड़ा रिस्पॉन्स टाइम इससे भी ज़्यादा अच्छा है। तो मैक्स और रेड में यही इसके बिटवीन डिफरेंस है। बाकी डाउनलोड्स में जाके देख सकते हैं कि आप इसके बारे में जो भी इंस्ट्रक्शंस वगैरह डॉक्यूमेंटेशन, क्विक स्टार्ट गाइड, ओवरव्यू में ये चीज़ें आ जाती हैं।
तो बाकी ये जो है मैंने इसका सॉफ्टवेयर किया हुआ है, और ठीक है, ये आप देख सकते हैं। इसके थ्रू आप इसको हर तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। लाइक एक्शंस में आप एक्शंस के बारे में मुझे नहीं पता, अभी इसके बारे में डिटेल सर्च करूँगा। तो लाइट्स इफ़ेक्ट्स में आप ये देखें, यहाँ पे जाके आप क्लॉकवाइज मैंने किया हुआ है, तो आप और भी लाइटिंग वगैरह डिफरेंट लाइटिंग इफ़ेक्ट्स सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये इसकी लाइब्रेरी है, लाइटिंग लाइब्रेरी। आप मैनुअली कुछ और भी मतलब अपने हिसाब से आप क्रिएट करके जो है लाइटिंग वगैरह इस पे सेट कर सकते हैं। ठीक है, बाकी इसके अंदर मोर डिटेल्स और इसके अंदर मौजूद कोई फैसिलिटी मौजूद नहीं है, इसके बारे में बताया गया है। ये आपको मैनुअली आप इसमें लाइटिंग अपनी मर्जी से भी एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये इसका सॉफ्टवेयर है, इसको ऑपरेट करना कोई इतना मुश्किल नहीं है। बाकी कीबोर्ड पे आए तो कीबोर्ड पे आप देख सकते हैं इसकी प्राइस जो है $189 है, लेकिन पाकिस्तान में ये आपको तकरीबन जो है 18,000 के करीब जो कि अवेलेबल हो जाता है। ठीक है, और ये इसका ओवरव्यू है। ठीक है, और इसके बारे में डिटेल बताया गया है कि हाँ, प्ले योर वे। ठीक है, आर्मरेस्ट भी, आर्मरेस्ट मैंने इसके साथ प्लग नहीं किया हुआ फ़िलहाल, तो मैं ऐसे यूज़ कर रहा हूँ। तो गाइस, ये था मेरा आज का रिव्यू। अगर आपको मेरा चैनल और वीडियोस पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, और अगर कोई चीज़ पूछनी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मैं आपके कमेंट का लाजमी जवाब दूंगा, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।